नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल गुनाह या साजिश में। आज मैं आपके सामने एक ऐसी घटना से पर्दा उठाने जा रही हूँ जिसने निर्ममता की सारी हदें पार कर दी। ये घटना भी राजधानी दिल्ली से है। अभी तक आपने श्रद्धा और आफताब के केस के बारे में सुना, निकी के केस के बारे में सुना और आपको लगा होगा कि इससे ज्यादा दर्दनाक तो कुछ हो ही नहीं सकता। लेकिन जो घटना मैं आज आपके सामने लेकर आई हूँ उसको सुनकर आपकी रूह कांप जाएंगी। ये घटना तंदूर कांड के नाम से फेमस है। यह घटना 28 साल पहले की है। इसने न सिर्फ राजधानी दिल्ली बल्कि पूरे शहर को सिहरा दिया था। अवैध संबंध के शक में हुए इस कत्ल ने न सिर्फ आम लोग बल्कि पुलिस को भी चौंका दिया था। तो आइए जानते हैं इस पूरी स्टोरी को। इस पूरी कहानी को जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल गुनाह या साजिश को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और कृपया बेल आइकन भी दबा ले, क्योंकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूं उसका अपडेट सबसे पहले आपको मिल जाए। तो आइए जानते हैं इस तंदूर कांड के पूरे रहस्य को। ये घटना 2 जुलाई 1995 की है। तो होता यूं है कि रात का समय होता है और जैसा कि दिल्ली में आपने देखा है पुलिस पेट्रोलिंग के लिए निकलती है आम आदमी की सुरक्षा के लिए। तो ऐसे ही उस रात भी 2 पुलिस वाले, एक का नाम था कांस्टेबल अब्दुल नाजिर और दूसरा होमगार्ड चंद्रपाल, अपनी रूटीन नाइट पेट्रोलिंग कर रहे थे। वह लोग जैसे ही अशोका रोड की तरफ मुड़े तभी उन्हें एक बिल्डिंग से बहुत सारा धुआं निकलता हुआ दिखाई देता है। उन्हें लगा शायद बिल्डिंग के पास कुछ आग लग गई है या कुछ बड़ा जल रहा है। और उस बिल्डिंग में एक रेस्टोरेंट था जिसके अंदर से वह धुआं आ रहा था, लेकिन वह रेस्टोरेंट अभी बंद था। उन्होंने वहां खड़े गार्ड से धुआं की वजह पूछी। तभी रेस्टोरेंट से एक आदमी निकल कर आया और उसने बताया कि रेस्टोरेंट में कुछ फाइल्स, कुछ पेपर्स जल रहे हैं जो कुछ ही देर में खत्म हो जाएंगे। यह सुनकर दोनों वहां से चले गए। उन्हें लगा कि खतरे की कोई बात नहीं, ये लोग पुराने रद्दी को जला रहे हैं। और ये सुन के उन्हें बहुत ही रिलीफ लगा और वो लोग वापस अपने पेट्रोलिंग में लग गया। कुछ दूर जाते ही उन्हें पीछे से एक औरत के चिल्लाने की आवाज आई, आग लग गई है, आग लग गई है, आग लग गई है। उन्हें लगा कि उन्हें भी ऐसा शक हो रहा था कि यहाँ आग लगी है। आग की लपटी काफी तेज थी। वह वापस भाग के उस रेस्टोरेंट तक पहुंचे। जब वो वापस रेस्टोरेंट के पास पहुंचते हैं तो वो देखते हैं कि अब आग की लपटी रेस्टोरेंट के अंदर से निकलकर बाहर तक आ गई है। उन्होंने तुरंत बैकअप को बुलाया और फायर डिपार्टमेंट को भी इन्फॉर्म किया। उन्होंने अंदर घुसने की कोशिश की ताकि वह उस आग को बुझा सके, पर उस रेस्टोरेंट का दरवाजा अंदर से बंद था। फिर ये दोनों पुलिस वाले बिना देरी किए हुए दीवार फांद के किसी भी तरह दीवार के ऊपर चढ़कर दूसरी तरफ चढ़ जाते हैं, जहां उन्होंने देखा कि 2 आदमी एक तंदूर को हवा देते हुए खड़े हैं और उसमें कुछ पेपर, लकड़ी के पीस डाल रहे हैं। उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ कि ये दोनों अकेले हो क्या जला रहे हैं और एक उस तंदूर को हवा दे रहा है, दूसरा उसके पास खड़ा है। उन्होंने उससे पूछा कि आप कौन है और क्या जला रहे हैं। उसमें से एक आदमी ने बोला कि मैं यहाँ का मैनेजर हूँ, केशव। फिर उन्हें पहचानते देर नहीं लगी कि दूसरा आदमी जो खड़ा है वह थोड़ी देर पहले ही उन्हें बाहर मिला था। उन्होंने उस आदमी का नाम पूछा और उसने बताया, मेरा नाम है सुशील शर्मा। पुलिस ने तुरंत दोनों को आग के बारे में चेतावनी दी और कहा आग की लपटें बहुत तेज है, बाहर तक जा रही है, खतरा हो सकता है, आग फैल सकती है, आसपास की दुकानों में भी आग लग सकती है। पर सुनील शर्मा ने कहा कि वह एक पॉलिटिकल पार्टी का वर्कर है और उन दोनों पुलिस वालों के लिए यही अच्छा होगा कि वो लोग यहाँ से चले जाए, क्योंकि वह यहाँ पे कुछ पार्टी के कुछ पुराने पेपर्स, बैनर्स जला रहे हैं। कोई खतरा नहीं है, वो बस पुराने पार्टी के पेपर जला रहे हैं और जब सारा खत्म हो जाएगा तो वो खुद आग बुझाकर यहाँ से चले जाएंगे। पर कांस्टेबल कुंजू को उस तंदूर से मांस की जलने की बू आ रही थी। उसका शक बहुत ज्यादा बढ़ गया। वह दोनों रेस्टोरेंट के अंदर गए और सबसे पहले जाकर उन्हें तंदूर की आग बुझाई। इसके बाद जो उन्होंने देखा उसे देखकर उनके रोंगटे खड़े हो गए। उन्हें ऐसा लगा कि तंदूर से
एक इंसानी हाथ लटक रहा है, कुछ इंटेस्टाइन जैसा भी लटक रहा है, और वो बिना वक्त गवाए तंदूर के अंदर झांके। जैसे झांके उनके रोंगटे खड़े हो गए। उन्हें दिखा एक इंसानी शरीर आधा जला पड़ा है। दोनों बिना वक्त गवाए तंदूर में पानी डाल दिया। पानी डालते ही शरीर की स्किन हड्डियों से अलग हो गई, जिसकी वजह से एक बहुत बुरी स्मेल चारों तरफ फैल रही थी। इतनी देर में पुलिस की बैकअप टीम भी वहां आ गई। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि दोनों ने रेस्टोरेंट के अंदर घुसने से पहले ही बैकअप टीम को कॉल करके सूचना दे दी थी खबर की, और बैकअप टीम तभी की तभी पहुंच जाती है। जब पुलिस वाले आग बुझाने और तंदूर के अंदर झांकने में बिजी थे, तभी समय देख के सुनील वहां से गायब हो जाता है। लेकिन केशव वहीं खड़ा था। केशव को इमीडिएट अरेस्ट कर लिया जाता है। अगली सुबह उस इंसानी लाश की बगिया बारबेक्यू रेस्टोरेंट में मिलने की खबर हर न्यूज़पेपर की हेडलाइन बन गई थी। हर न्यूज चैनल का हेडलाइन बन गया था। सारे लोग इस न्यूज को देखकर सहम गए थे। सुनील भाग चुका था। वो पुलिस कस्टडी में नहीं था, वो फरार हो चुका था। पुलिस केशव को इन्वेस्टिगेट कर रही थी, लेकिन वह कोई भी सवाल का जवाब नहीं दे रहा था। पुलिस उससे पूछ रही थी किसकी बॉडी है, वो क्यों जला रहा था, क्यों लेकर आया, पर वो कुछ नहीं बोल रहा था। वो बिल्कुल ही चुप था। लेकिन जब पुलिस ने उससे पूछा कि सुनील के साथ उसका क्या रिश्ता है, तो उसने बताया कि ये जो रेस्टोरेंट है वो सुनील शर्मा का है और उसका नाम केशव है। वो बस इस रेस्टोरेंट का मैनेजर है। ये जो पूरा रेस्टोरेंट है वो सुनील का है। वो बस इस रेस्टोरेंट का देखभाल करता है और अपने मालिक सुनील शर्मा के कहने पे ही उसने ये काम किया है। अपने मालिक सुनील शर्मा की वजह से उसने उस लाश को तंदूर में डाला और उसे जलाने की कोशिश की। ये सब उसने बताया। इसके बाद उसी दिन एक आदमी पुलिस स्टेशन आया जिसने अपना नाम करीम बताया, और उसने पुलिस को कहा कि वो लाश सुनील की बीवी नैना सहनी की है। धीरे धीरे सुनील शर्मा के सस्पेक्ट होने पर न्यूज में हर जगह खबर फैल गई। पुलिस अब हाथ धोकर सुनील शर्मा की तलाश पर लग जाती है, पर उन्हें कहीं से कोई सफलता नहीं मिल पा रही थी। उन्हें सुनील का कुछ पता नहीं चल पा रहा था कि वो कहाँ छुपा बैठा है। जब पुलिस को कहीं से कोई सफलता नहीं मिल पा रही थी, सुनील की खोज खबर कोई नहीं दे रहा था, तो पुलिस ने एक खबर पूरे मीडिया में फैला दी कि वो सुनील का इनकाउंटर कर देगी। जहां जिसको सुनील दिखेगा वहीं पे सुनील को गोली मार देगी। यह खबर सुनील ने भी सुना और सुनील सुनकर इतना डर गया कि उसने अपने आप को बैंगलोर पुलिस के हवाले कर दिया। लेकिन उसने नैना के मर्डर में अपने इन्वॉल्व होने से साफ इनकार किया। उसने कहा कि उसने नैना को नहीं मारा है, उसका नैना की मर्डर से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन दोनों पुलिस वाले जो ड्यूटी पर थे उन दोनों ने बताया कि उन्होंने सुनील को अपने आंखों से क्राइम सीन पर देखा है, तंदूर में हवा देते हुए और लाश को जलाते हुए, और उससे बात भी की है। उन्हें पता था कि सुनील झूठ बोल रहा है। पुलिस ने सुनील को सच उगलवाने के लिए उससे कई अलग अलग तरीके से इंटरोगेट किया और फाइनली सुनील ने कन्फेस किया कि उसने नैना का मर्डर किया था। पुलिस की सख्ती से पूछताछ के बाद सुनील ने पुलिस को सारी बातें बताई। सुनील ने पुलिस को बताया कि वह मतलूल और नैना तीनों एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। वो कॉलेज में काफी एक्टिव था। वो पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर चुका था और उसमें वो बहुत बिजी रहता था। कॉलेज के दिनों से ही वो नैना को पसंद करता था, लेकिन नैना मतलूल को पसंद करती थी और मतलूब और नैना में अफेयर चल रहा था। फिर नैना एक हिंदू परिवार से थी और मतलूब एक मुस्लिम परिवार से था। इसी वजह से उनके पेरेंट्स नहीं मानते हैं और उनकी शादी नहीं होती है। फिर वो दोनों डिसाइड करते हैं और मतलूब अपने कास्ट की एक लड़की से शादी कर लेता है, और इधर नैना मतलूब की शादी के बाद काफी डिप्रेशन में चली जाती है। मौके का फायदा उठाते हुए सुशील उसके पास आ जाता है और फिर नैना भी काफी डिप्रेशन में रहती है, तो देखती है सुशील उसका काफी केयर कर रहा है, तो दोनों इसकी वजह से काफी पास आ जाते हैं। और इसके बाद 1993 में नैना और सुशील एक दूसरे से शादी कर लेते हैं। शादी के कुछ टाइम तक दोनों काफी खुश रहते हैं, काफी हंसी खुशी से अपना जीवन व्यतीत करते रहते हैं। नैना और सुशील की शादी में काफी कम लोग आते हैं, बस रिलेटिव्स और उनके कुछ बहुत ही खास दोस्त। वो अपने शादी को बिल्कुल पब्लिक नहीं करते। सुशील इस चीज के लिए मना करता है। वो बोलता है कि वो पॉलिटिकल पार्टी से जुड़ा हुआ है और इस बात को लेके उसके करियर में कुछ इफेक्ट पड़ेगा।
नैना को ये चीज बिल्कुल पसंद नहीं आती। वो बार बार सुशील को शादी को पब्लिक करने के लिए बोलती है। सुशील इस बात के लिए नहीं राजी होता और ये बहुत बड़ा कारण है कि दोनों के बीच हमेशा लड़ाइयाँ होती रहती थी। सुनील नैना को लेकर काफी पॉजिटिव था। वो उसको अपने घर के अंदर लॉक करके रखता, किसी से मिलने जुलने तक नहीं देता। अपने नौकर को भी वो बोल के रखता कि नैना पे नजर रखने के लिए, और पूरे दिन नैना घर में क्या करती है उसको रिपोर्ट करने के लिए। दूसरी तरफ सुशील का अफेयर कई लड़कियों के साथ चल रहा था। वो कई लड़कियों के साथ घूमने जाता, उठता बैठता, ये नैना को बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा था। वो रोज रात को लेट से घर आता और दारू पी के नैना की पिटाई भी करता। इससे नैना काफी दुखी थी। एक दिन वो दुखी होकर डिसाइड करती है कि अपने पुराने दोस्त मतलूब से बात करे और मतलूब को बोले कि उसकी हेल्प करे। वो काफी अकेले हो जाती है और वो मतलूब से बात करना शुरू कर देती है। वो मतलूब से हेल्प लेना चाहती है कि इस शादी से वो कैसे निकले, जिसमें वो बुरी तरह फंस चुकी थी और अपनी शादी से बहुत परेशान थी। ये चीजें सुशील को बिल्कुल पसंद नहीं आती, क्योंकि सुशील को पता था कि कॉलेज के दिनों में मतलूब और नैना का अफेयर रह चुका है। वो नैना पे शक करने लगता है और उसे लगता है कि शायद पहले की तरह वापस से नैना और मतलूब एक दूसरे के साथ अफेयर चला रहे हैं। ऐसे ही एक दिन जब सुशील घर आता है तो देखता है नैना के एक हाथ में ड्रिंक है और वो किसी से फोन पे बात कर रही है, और उसे देखते ही उसने फोन डिस्कनेक्ट कर दिया। ये देखकर सुशील को थोड़ा अजीब सा लगता है। फिर वो घर के अंदर आता है तो नैना उसके लिए भी ड्रिंक बनाकर लेकर आती है, और ड्रिंक लेने के बाद सुशील कमरे में चला जाता है और कमरे में जाके वो नैना से पूछता है कि वो किससे बात कर रही थी। नैना बोलती है कि अपने रिलेटिव और घर वालों से बात कर रही होती है। सुशील वापस आता है, फोन पे नंबर को रिडायल दबाता है। रिडायल दबाते हैं उसे एक आवाज सुनाई देती है उधर से, हेलो, और वह आवाज किसी और की नहीं मतलूब की होती है। सुशील फोन काट देता है और गुस्से से पागल हो जाता है। फिर दोनों में लड़ाइयाँ शुरू हो जाती है। नैना और सुनील में बहुत ज्यादा लड़ाई बढ़ चुकी होती है। सुशील गुस्से से इतना पागल हो जाता है कि वो गुस्से में अपना रिवॉल्वर निकालता है और 3 गोलियां फायर करता है। तो उससे पहली गोलियां मिस हो जाती है और वो जाके एसी वेंट पे लगती है। दूसरी गोलियां नैना के गले पे लगती है और तीसरी गोली डायरेक्ट नैना के सर के बीचों बीच लगती है। गोली लगते ही नैना वहीं पे गिर जाती है और उसी टाइम नैना का डेथ हो जाता है। अब सुनील होश में आता है और बॉडी के पास बैठ के रोने लगता है। उसे ये चिंता सताने लगती है कि अब क्या करे, कैसे इस मर्डर को छुपाए, कैसे बॉडी को डिस्पोज करे। फिर वो कुछ देर सोचने के बाद, तुरंत पूरे घर में भागने के बाद, वो तुरंत डिसाइड करता है कि वो बॉडी को गायब कर देगा। ना ही किसी को बॉडी मिलेगी, ना ही पुलिस उसको कभी पकड़ पाएगी। ये सोच के वो घर में फैले हुए सारे खून को पहले साफ करता है। फिर नैना की बॉडी को एक बेडशीट में लपेटता है और उसे अपनी कार की डिक्की में रख के, फिर नैना की बॉडी में वो कार में रख के सोचने लगता है इसको कहाँ डिस्पोज करे। पहले वो सोचता है कि इसको यमुना नदी में फेंक देगा, लेकिन जब वो यमुना नदी के पास पहुंचता है तो देखता है लोगों की काफी भीड़ है वहां पे। लोग ये देख लेंगे और उसकी पहचान न हो, इसलिए सुनील बॉडी को डिक्की से नहीं निकालता और कुछ और प्लान बनाता है। और प्लान के तहत सुशील नैना की बॉडी को लेकर अपने रेस्टोरेंट पहुंचता है। वहां पहुंचते अपने मैनेजर से बोलता है कि रेस्टोरेंट बंद कर दो, जहां जितने लोग हैं सबको यहाँ से निकाल दो और सारे स्टाफ की भी छुट्टी कर दो, उसे बहुत जरूरी काम है। वो बताता है कि उसने अपनी पत्नी नैना का खून कर दिया और उसे बॉडी को डिस्पोज करना है। केशव के पास कोई ऑप्शन नहीं बचता। उस रेस्टोरेंट का मैनेजर होता है, वो तुरंत रेस्टोरेंट में क्लोजिंग का बोर्ड लगाता है और सारे स्टाफ को छुट्टी पर भेज देता है। उसके बाद सारे तंदूर के पास आते हैं और सुशील बॉडी को तंदूर के अंदर डाल देता है और जलाने की कोशिश करने लगता है। इसके बाद बॉडी काफी धीरे धीरे जल रही थी तो सुशील बहुत परेशान होता है। वो सोचता है कैसे भी बॉडी जल्दी से जलनी शुरू हो जाए। इसी के चक्कर में वो क्या करता है कि उसमें और पेपर और लकड़ियां डालना शुरू करता है। जब और देखता है कि वो अभी भी धीरे धीरे जल रही है तो वो तंदूर के अंदर बटर डालना शुरू करता है। एक एक करके 3-4 बटर क्यूब वो डाल देता है, जिसकी वजह से आग बहुत बढ़ जाती है और पुलिस वाले तथा पड़ोसियों के नोटिस में आ जाती है। इसी बढ़े हुए आग को देखकर एक औरत चिल्लाती है, आग लग गई, आग लग गई, और पुलिस मौका वारदात पे पहुंचती है और सुशील तो भाग जाता है, लेकिन केशव को अरेस्ट करती है और सारा मामला पुलिस के सामने आता है। यह मामला इतना भयावह था कि उस टाइम पूरे इंडिया के लोग तंदूरी रोटी खाने से डरते थे। उन्हें तंदूर के नाम पे तंदूर कांड ही याद आता था। ये
कितने लोगों को रात में नींद नहीं आती थी ये सोचकर कि कोई इंसान इतना बड़ा दरिंदा हो सकता है कि जो अपनी ही बेबी को मर्डर करके और जलाने की कोशिश करे। पूरी घटना के सामने आते पुलिस जल्दी से चार्जशीट दाखिल करती है और फिर निचली अदालत में सारी बातों की जांच होने के बाद सुशील को फांसी की सजा दी जाती है। सुशील फिर हाई कोर्ट में अपील करता है और वहां पे भी डेथ पेनल्टी उसको मिलती है, उसकी सजा बरकरार रखी जाती है। फिर वो सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाता है जहां पे उसकी डेथ पेनल्टी को लाइफ इम्प्रिजनमेंट में बदल दिया जाता है। इसके बाद 22 दिसंबर 2018 को अपने अच्छे बिहेवियर के कारण सुशील को जेल से रिहा कर दिया जाता है। यह कहकर कि अपनी जिंदगी के 23 साल तिहाड़ जेल में गुजार चुका है, उसका नेचर काफी बदल चुका है। वह जेल में पुजारी का काम करता था जिससे यह साबित होता है कि वो पूरा तरह कन्वर्ट हो चुका है, वो एक अच्छा इंसान बन चुका है। सुशील अब एक मैरिज काउंसलर का काम करता है। वह लोगों को ये बताता है कि मैरिज को कैसे सलामत रखे, एक दूसरे से वो कैसे प्यार करे ताकि शादीशुदा जिंदगी में कोई प्रॉब्लम ना हो। क्या आपको लगता है कि सुशील इस काम को अच्छे से कर पा रहा होगा? क्या आपको लगता है कि कोई इंसान इतना बड़ा गुनाह करने के बाद उस इंसान को ये काम करना चाहिए? आपको क्या लगता है? अपनी राय हमें कमेंट में बताएं। क्या ये सही है कि इतना बड़ा क्राइम करने के बाद उसे छोड़ दिया जाए, जेल से बाहर निकाल दिया जाए? तो ये कहानी यहीं पे समाप्त होती है। उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही होगी और मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप किस स्टेट से हैं, किस प्लेस से हैं, प्लीज़ वो कमेंट में बताएं ताकि मैं कोशिश करूँ कि आपके भी जगह से कोई ऐसी क्राइम, कोई ऐसी घटना हो तो मैं उसका वर्णन अवश्य करूँ। धन्यवाद।